बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर किसी को खांसी है, बहुत ज़्यादा ठीक नहीं हो रही है, तो इस आयत को 21 दफ़ा पढ़कर जो काला नमक होता है उसके ऊपर दम करें, उसको चटा दें। थोड़ा सा ले लें, चुटकी जितना, उसके ऊपर दम करें, उसके ऊपर चटा दें उसको 21 दफ़ा पढ़ के, तो इंशाअल्लाह ताला खांसी जो है वो बंद हो जाएगी। वशददना मुल्कहु व आतैनाहुल हिकमता व फज़लल खिताब, यह आयत है। वशददना मुल्कहु व आतैनाहुल हिकमता व फज़लल खिताब। बस ये लिखी, इसको दम करें। कितनी दफ़ा पढ़ा है? 21 दफ़ा। और काले नमक पे दम किया और उसको चटा दें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो खांसी बंद हो जाएगी।